नमस्कार दोस्तों, हेल्थ सामान्य ज्ञान की यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ उंगलियां चटकाने से होने वाले कुछ ऐसे भयानक नुकसान के बारे में जिन्हें जानकर आप उंगलियां चटकाना हमेशा के लिए छोड़ देंगे। दोस्तों, अक्सर उंगलियों को चटकाने की आदत कई बार घबराहट, बोरियत या खालीपन के कारण पड़ जाती है। छोटे बच्चे भी बड़ों को देखकर ऐसा करने लगते हैं और एक दो बार ऐसा करने से ये उंगलियां चटकाना आदत में शामिल हो जाता है। खासकर अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक कंप्यूटर कीबोर्ड्स पर काम करते हैं या फिर पेन से कोई लंबा नोट्स लिखते हैं, तो आपने अक्सर नोटिस किया होगा कि कुछ कुछ घंटों के अंतराल में आप जाने अनजाने में अपने उंगलियां चटकाते रहते हैं। बिना उंगलियां चटकाए ऐसा लगता है जैसे उंगलियों में भारीपन आ गया हो। लेकिन क्या आपको पता है, आपकी ये आदत आपको गंभीर जोड़ों की दर्द यानी गठिया तक का शिकार बना सकती है। दरअसल होता यह है कि हर दो हड्डियों के जोड़ के बीच में एक लिक्विड भरा होता है जो हड्डियों के बेहतर मूवमेंट के लिए जरूरी होता है। यह लिगामेंट साइनोवाइल फ्लूइड होता है और हड्डियों के बीच में एक तरह से ग्रीसिंग का काम करता है। लेकिन जब बार बार उंगलियां चटकाई जाती है तो इससे यह लिगामेंट कम होने लगता है और हड्डियां आपस में रगड़ खाने लगती हैं। इससे हड्डियों में कार्बन डाइऑक्साइड भरने लगता है और धीरे धीरे जोड़ों में दर्द शुरू होने लगता है और यही गठिया का बनने का बड़ा कारण है। बार बार उंगलियों को चटकाने से उंगलियों के बीच में खिंचाव होता है और यह लिगामेंट्स की क्रिएशन को इफेक्ट करता है। इसका नतीजा यह होता है कि हड्डियों के बीच रगड़ पैदा होने लगती है और लंबे समय बाद आपको ये अर्थराइटिस यानी गठिया का शिकार बना सकती है। उंगलियां चटकाने से जॉइंट्स में सूजन आ जाती है जो बार बार चटकने से गंभीर सूजन और दर्द का कारण बन जाते हैं। उंगलियों को छूने भर से भी वहां दर्द होने लगता है। सॉफ्ट टिश्यूज में सूजन के कारण दर्द होने लगता है और ये ताउम्र दर्द का कारण बन सकता है। अगर आप भी बार बार उंगलियां चटकाने की आदत से परेशान हैं और इस आदत से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आपको कुछ सामान्य बदलाव करने होंगे। जैसे कि पहला, खुद को बिजी रखना शुरू करें, क्योंकि जब भी आपका हाथ फ्री फील करेंगे आपको आपका हाथ उंगलियों को चटकाने के लिए उत्साहित करेगा। ऐसे में आप खुद को बिजी रखें। दूसरा, जब भी हाथ उंगलियों को चटकाने की ओर बढ़े आप हाथ में कोई भी चीज ले लें ताकि आपको याद रहे कि उंगलियों को नहीं चटकाना है। दोस्तों, अगर एक हफ्ते भी आपने उंगलियों को चटकाने से खुद को रोक लिया तो आपकी यह आदत छूट सकती है। बस कुछ उपाय और इच्छा शक्ति के जरिए आप इस उंगली चटकाने जैसी बेकार आदत से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे उंगलियां चटकाने से होने वाले कुछ सबसे भयानक नुकसान। इन जरूरी बातों पर ध्यान दें और अपने जीवन को सुखमय बनाइए। आशा करते हैं कि आपका जीवन मंगलमय हो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, कमेंट व शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ सामान्य ज्ञान को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।